गुजरात में अवैध अतिक्रमण के खिलाफ बड़ी कार्रवाई जारी है। कच्छ के आदिपुर में जामा मस्जिद पर बुलडोजर चल रहा है। भारी पुलिस की मौजूदगी में अवैध अतिक्रमण पर बुलडोजर एक्शन। तो मस्जिद समेत 20 से अधिक अवैध निर्माण ध्वस्त किए जा रहे हैं। 5 करोड़ की बताई जा रहा है कि जमीन को अवैध कब्जे से मुक्त करवाया गया। 4 जेसीबी, 2 ब्रेकर, 2 डंपर के साथ ये कार्रवाई हुई। तो अवैध तरीके से जमीन को कब्जा करके यहाँ पर ये निर्माण किया गया था, जिसमें मस्जिद समेत मस्जिद के आसपास भी कई सारे निर्माण किए गए थे। और यही वजह थी कि अब कोर्ट के आदेश के बाद इस जमीन को कब्जा मुक्त करवाया गया है। बुलडोजर एक्शन गुजरात में भी देखने को मिला है।